होटल ने 123 रोबोट नौकरी से निकाले। लोगों को शिकायत थी खर्राटे लेते ही जगा देते हैं। जापान के हिना दुनिया का पहला होटल है जहां लोगों की सुविधा के लिए 243 रोबोट रखे गए थे। इसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी दर्ज है, लेकिन लोगों को हो रही शिकायत के चलते करीब 123 रोबोट को निकाल दिया गया है। यहां आने वाले गेस्ट को शिकायत थी कि खर्राटे लेते ही रोबोट उन्हें जगा देते हैं। गेस्ट के साथ ऐसा रात में कई बार होता है। अगर रोबोट रिसेप्शन जैसी जगह बैठा हो तो वह आपके सामान्य सवालों का भी जवाब देने में नाकाम था। कर्मचारी ठीक करते हैं रोबोट कर्मचारी ओवरटाइम में बिगड़े रोबोट्स को ठीक करने का काम करते थे। एक स्टाफ मेंबर ने बताया कि रोबोट के चलते हमारा काम आसान हो गया है क्योंकि गेस्ट की समस्याएं सुनने हमें नहीं जाना पड़ता। 2015 में यह होटल जापान के सासेबो में खोला गया था। इसे काफी शोहरत भी मिली थी। शुरुआत में होटल में 80 रोबोट रखे गए थे, बाद में इनकी संख्या तिगुनी हो गई। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक होटल में जल्द ही समस्याएं भी शुरू होगी। गेस्ट ने बताया कि उनके होटल में रुकने के दौरान आधे से ज्यादा रोबोट डांसर काम नहीं कर रहे थे। वहीं रूम में मदद के लिए तैनात किए गए रोबोट चोरी, सामान्य बातचीत और लाइट एसी ऑपरेट करने में नाकाम रहे। अत्सुशी निशिगुची 2017 में होटल में रुके थे। उन्होंने बताया कि चोरी से परेशान होकर उन्होंने रिसेप्शन पर फोन लगाने का सोचा, लेकिन उनके कमरे में फोन ही नहीं था। इसके बाद उन्होंने मोबाइल से फोन कर कर्मचारी को बुलाया। एक अन्य गेस्ट योशिहिसा इशिकावा ने बताया कि चोरी ने उन्हें कई बार नींद से जगाया और पूछा, आपने जो कहा एक बार फिर से कहेंगे? इशिकावा को सुबह यह बात समझ आई कि खर्राटे की आवाज से रोबोट का ऑटो सेंसर काम करने लगता था। मैनेजरों ने बताया कि चोरी की खराब रिपोर्ट के चलते पूरे होटल से उन्हें हटा दिया गया है। रिसेप्शन से भी रोबोट हटा दिए गए हैं क्योंकि वे गेस्ट को फ्लाइट शेड्यूल या अन्य जानकारियां मुहैया नहीं करा पा रहे थे। सामान उठाने वाले 2 रोबोट्स को भी हटा दिया गया है क्योंकि वे 100 में से 24 कमरों में ही जा पा रहे थे। होटल के मालिक हिदेओ सवादा का कहना है, रोबोट होटल बनाने का आइडिया मेरा नहीं था, हालांकि अब इसमें कुछ सुधार किए जाने की जरूरत है। जब आप रोबोट का इस्तेमाल करते हैं तो महसूस करते हैं कि इस जगह पर उसकी जरूरत नहीं थी या इससे लोगों को परेशानी होती है।